सभी किसान भाइयों को मेरा नमस्कार। मैं डॉक्टर रुचिरा तिवारी गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय में सहायक प्राध्यापक के पद पर कार्यरत हूँ। सन 2006 में मैं इस पद पे आई थी, जिसमें कि मुझे कीट वैज्ञानिक के रूप में मधुमक्खी पालन पे एक कार्य दिया गया था, जिसे कि हम परियोजना कहते हैं। इसके अंतर्गत मैंने ये देखा कि हमारी मधुमक्खियों में कई प्रकार के रोग लग रहे थे और उस समय हमारे मधुमक्खी पालकों को बहुत ही ज़्यादा हानि हुई, जिसे कहते हैं माइट डिजीज़। उसकी वजह से हमारे सारे मधुमक्खी पालकों के मधुमक्खी वंश खत्म हो गए। तब मेरे मन में ये आया कि हम ये केमिकल्स का प्रयोग बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, जिसमें कि सल्फर, थाइमोल, फॉर्मिक एसिड और चाइना में बैन जो हमारे यहाँ पट्टियाँ आती हैं, रासायनिक पट्टियाँ, उनका हम प्रयोग कर रहे थे। तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ नया काम किया जाए, क्योंकि जो जैविक कहलाए, जिससे कि हमारी मधुमक्खी और मधुमक्खी पालकों और हमें भी कोई नुकसान ना हो, हमारी शहद में भी कोई कंटामिनेशन ना आए। तो ये मेरे मन में आया कि क्यों ना हम किसी जैविक विधि का प्रयोग करें। तो उसमें मैंने गौमूत्र का प्रयोग सबसे पहले किया, क्योंकि मेरे घर में इसका प्रयोग होता है। पिथौरागढ़ के रहने वाले हैं, उत्तराखंड में इसका बहुत प्रयोग होता है। उसका प्रयोग जब मैंने पहली बार एक वंश में किया, और वो भी ऑफ सीजन में, जबकि मधुमक्खी में बहुत तरह की बीमारियां आती हैं और उस समय शहद का प्रोडक्शन नहीं होता है। 7 दिन के अंदर जो बच्चे सड़े हुए थे वो मधुमक्खी ने बाहर फेंक दिए, और जो रानी मधुमक्खी थी वो उस जगह पर आके सफाई करके उसने वहाँ पर बड़े ही अच्छे शुद्ध मात्रा, जैसे कहते शुद्ध तरीके से उसने अंडे दे दिए। अब इससे ज़्यादा एक मधुमक्खी पालक को क्या चाहिए कि उसका मधुमक्खी वंश पनपता रहे और उसमें वृद्धि होती रहे। जब ऐसे मुझे नतीजे मिलने शुरू हुए तो मैंने सरकारी मदद मांगी, और यूकॉस्ट की मदद से, अपने विश्वविद्यालय की मदद से और नाबार्ड की मदद से मैंने कई जगहों पर, कई अपेरी साइट्स पे मैंने मधुमक्खी पालकों को साथ इस पे काम किया। और मधुमक्खी पालकों के फीडबैक जो मेरे पास आए और जो हमने डाटा कलेक्ट किए, वो बहुत ही आश्चर्यचकित थे। बहुत ही ज़्यादा चमत्कारिक असर था। वो असर ये था कि केवल एक माइट ही नहीं, इसके लिए जीवाणु जनित, फफूंदी जनित, विषाणु जनित और मोमी पतिंगा और बर्रा, ये हमारे जो कुछ शत्रु कहलाते हैं मधुमक्खी के, और बाकी जो होती हैं वो बीमारियां होती हैं, सभी के लिए एक ही मंत्र प्रभावित साबित हुआ, और वो था गौमूत्र। अब आपको ये समझने आ जाना चाहिए कि जब एक ही चीज़ इतना अच्छा कार्य कर रही है, मधुमक्खी को स्वस्थ बना रही है, तो हमें क्या ज़रूरत है कीटनाशकों के प्रयोग की। क्योंकि हम हर मक्खी के रोग के लिए अलग अलग कीटनाशकों का हम लोगों ने रिकमेंडेशन दे रखा है। जैसे कि किसी के लिए हमने दवाई बता रखी है एंटीबायोटिक, किसी के लिए हमने बता रखा है थाइमोल, किसी के लिए सल्फर, किसी के लिए फॉर्मिक एसिड। तो हमें इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। जब हमने इतने सारे शोध कार्य अलग अलग जगहों पे करे, तो हमें ये पता चला, और मधुमक्खी पालकों को स्वयं ये पता चला कि इसकी शक्ति क्या है, इस गौमूत्र में या और चीज़ों में क्या शक्ति है। अब मैं आपको गौमूत्र के अलावा कुछ ऐसे पदार्थों के बारे में बताना चाहूँगी जो कि हम और तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि हमारे पास अजवाइन का पाउडर, हम घर में रोटी में अजवाइन डालते हैं, पराठा बनाते हैं। हमारा पेट दर्द होता है तो हम अजवाइन खाते हैं गर्म पानी के साथ, तो हमारा पेट दर्द ठीक हो जाता है। इसी तरह से हमने मधुमक्खी में थाइमोल की जगह हमने अजवाइन पाउडर का प्रयोग किया, और हमें उसमें भी चमत्कारिक असर मिले, बहुत अच्छे से माइट कंट्रोल हुआ। इसके अलावा नीम की पत्ती का पाउडर, देखिए नीम हमारे देश का है, हमारे देश में उसके ऊपर बहुत काम हो रहे हैं। नीम का हर पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे आप जड़ से आप ऊपर तने तक आएंगे, पत्तियों तक आएंगे, सभी चीज़ों में औषधीय गुण हैं। तो हमने उसके पत्ती का प्रयोग किया, क्योंकि हमारे यहाँ नीम बहुत आयत में मिलता है। हमने अपने मौन पालकों से बोला, इन पत्ती को सुखाइए, वो भी छाया में सुखाइए, और उसको आप पाउडर बना के, मिक्सी की ज़रूरत नहीं है, पत्थर से पीसिए, और उसको आप अपने बक्से में किसी बॉक्स में रख लीजिए, और उसको आप 15 दिन में एक बार अपने मधुमक्खी वंशों में, जैसे कि आप केमिकल सल्फर का प्रयोग करते हैं, उसी तरह से आप 5 से 10 ग्राम अंदाजन अपने हाथ में लीजिए और उसको फ्रेम्स के बीच में बुरक दीजिए, और फिर उसका प्रभाव देखिए। लेकिन प्रभाव देखने के लिए एक नियम का पालन करना अति आवश्यक है कि अपने मौन वंशों को पीछे की तरफ से उठा के अवश्य रखें, ताकि मधुमक्खी को सफाई करने में आसानी हो। अगर आप अपने प्रवेश द्वारों को आगे की तरफ से नीचे रखेंगे तो मधुमक्खी सफाई द्वारा अच्छे से कर पाती है, सारा गंदगी बाहर फेंक देती है। तो इस तरह से आपको मधुमक्खी की सहायता करनी होगी। अपने मौन वंशों को अगर आपको प्राकृतिक रूप से स्वच्छ करना है, सफाई अभियान चलाना है, तो आप प्राकृतिक रूप से अजवाइन का पाउडर, नीम की पत्ती का पाउडर, हमने कंडे का प्रयोग भी किया। देखिए कंडा सबके घर में होता है, जिसे उपला कहते हैं, वो हमारे गोबर का बनता है। उस कंडे को आप पाउडर के फॉर्म में लाइए, और उसके पाउडर को आप, जैसे हमने आपको नीम की पत्ती के बारे में बताया, उसी तरह से आप फ्रेम्स के बीच में बुरक दीजिए 15 दिन में एक बार, और आप फिर देखिए कि मधुमक्खियाँ सफाई करती हैं कि नहीं करती हैं। तीसरा हमने काम किया इसी कंडे की राख पर, क्योंकि राख एक ऐसा पदार्थ है जो कि मधुमक्खी या किसी के भी शरीर को काट के फेंक सकता है। लेकिन जहाँ तक हमने यहाँ पर राख का बात की है, तो राख हम तलपट पे बिछाते हैं, थोड़ा सा हम फ्रेम्स के बीच में डाल देते हैं, ताकि जो मधुमक्खी के शरीर पे माइट बैठा है उसको वो बाहर निकाल के फेंक देती है, जो श्रमिक मधुमक्खियाँ होती हैं। तो हमने ये 5 चीज़ों का प्रयोग किया है, और इन 5 चीज़ों में हमें बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिले हैं। लेकिन इन 5 में अगर कहा जाए कि आप टॉप पे किसको रखेंगे मैडम, तो मैं गौमूत्र को टॉप पे रखूँगी।
क्योंकि मैंने 1940 का एक काम देखा जो कि हमारे माने हुए साइंटिस्ट सीजे बटलर ने किया है कि मधुमक्खियां हमेशा प्रकृति में गौमूत्र और गोबर पे जाती हैं या वो यूरिन पे जाती हैं। उन्होंने इसको साबित किया है, उनका पेपर है मेरे पास। इसके अलावा जर्मन लैंग्वेज में एक काम और हुआ है कि वो क्यों जाती हैं, क्यों वो गौमूत्र या गोबर या किसी गंदगी में बैठती हैं। उसका कारण ये होता है कि वो जब ऑफ सीजन होता है तो पॉलन ग्रेन की उपलब्धता खत्म हो जाती है, ये नहीं हो पाती है। उस समय उनको माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की जो उपलब्धता होती है वो इन चीज़ों से मिलती है जो कि प्राकृतिक होते हैं। अब मेरे काम को बल मिल चुका है क्योंकि मेरे पहले के साइंटिस्ट इसको प्रूव कर चुके हैं। अब मैंने इन चीज़ों को मधुमक्खी वंशों में प्रयोग करके उसको मैंने 100% प्रूव कर दिया है। जहाँ तक गौमूत्र का मधुमक्खी के द्वारा शहद बनाने में आने का सवाल है तो वो भी मैंने साबित कर दिया है। जर्मनी की लैब से रिपोर्ट आई है कि किसी भी तरह का कंटामिनेशन, वो भी जो कि एंटीबायोटिक कहलाता है, हमारे काऊ यूरिन से या गौमूत्र से मधुमक्खी के शहद में नहीं आता है। वो ऐसी लैब है जो कि पूरी दुनिया उसका टेस्टिंग कराती है। आप बिना बेहिचक होकर गौमूत्र का प्रयोग करें। आप गाय पालें, देसी गाय का गौमूत्र बहुत ही प्रभावशाली है। अगर देसी गाय ना मिले तो जर्सी, हॉलिस्टीन, फ्रीजन का भी आप ले सकते हैं। सब पे मैंने काम किया है। तो ये मेरा कहना है, आपसे संदेश है कि इन मधुमक्खियों को प्राकृतिक रूप से पालिए, अपने पर्यावरण को बचाइए, मधुमक्खी को बचाइए ताकि आपकी फसलों का उत्पादन बढ़े। क्योंकि किसानों में एक भ्रांति है कि मधुमक्खियां हमारे फूलों से रस चूस के ले जाती हैं। देखिए भैया, अगर ऐसा होता तो प्रकृति ने फूलों को रंग और गंध ना दिया होता, फूलों को नेक्टर के लिए ग्रंथियां ना दी होती। तो आप ये ध्यान दीजिए कि मक्खी और फूलों का आपस में प्राकृतिक संबंध है, उनका गठबंधन है। अगर आप फूलों को काला पीला कर सकते हैं, उसकी गंध को हटा सकते हैं, तो देखिए आपके बीज बनते हैं कि नहीं बनते हैं। और जहाँ तक आप मधुमक्खी पालकों को दुश्मन समझते हैं, ये एक बहुत बड़ा भ्रांति है आपके मन में। मौन पालक और किसान दोनों दोस्त हैं, दोनों ही अपना प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। अगर मधुमक्खी आपके पास नहीं आएगी, आपके फूलों पे नहीं बैठेगी, तो आपका प्रोडक्शन कम हो जाएगा और धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। एक संदेश मैं और देना चाहूंगी, जब इतना अच्छा ये कार्य चल पड़ा है पिछले 12 सालों से और काफ़ी लोग इस देश में जुड़ चुके हैं, इवन विदेश में भी जुड़ चुके हैं। कुछ विदेशियों के नाम भी बताना चाहूंगी जो मेरे इस विधि से लाभ कमा रहे हैं। जर्मनी के माइकल ड्रायर, साउथ अमेरिका के सेंड्रा स्टैट्स, क्रोएशिया के मार्को ज़ुजैक एंड नेपाली हमारे मौनपालक भाई, ये लोग सब लाभ कमा रहे हैं और हमसे जुड़ते चले जा रहे हैं। आप में से जिन भाइयों को इस विधि को जानकारी लेनी हो वो मुझे संपर्क कर सकते हैं। मेरा संपर्क सूत्र है 9411006092 9411006092। मैं पंतनगर विश्वविद्यालय में आपको मिलूंगी। आप मुझे फोन करें, मुझे फोन से पूछें, मैं आपकी फोन से भी सारी समस्याओं का समाधान करूंगी। और आप अगर मुझसे मिलना चाहें तो इस नंबर पे फोन करके बता दें कि हम आना चाहते हैं और आप आके मुझे विश्वविद्यालय में मिल सकते हैं। धन्यवाद।